ये हेलो जी, वेलकम टू अनदर व्लॉग। हमारे यहाँ पे आज फ्लड आ गया है और मैं अपने जितने भी घोड़े हैं वो निकाल रहा हूँ यहाँ से, भेज रहा हूँ मुख्तलिफ जगह पे। उसमें से एक ये लोड हो गया, ये एक लोड हो गया। अब ये पीछे दो घोड़े ये आज भेजने हैं मैंने इसी के साथ। बाकी जो है मेरी घोड़ियाँ वो घोड़ों के साथ तो नहीं जाएंगी, वो घोड़ों के साथ तो नहीं जाएंगी क्योंकि मेल जो है वो तंग करेंगे। और वैसे भी इसमें 4 की गुंजाइश होती है, घोड़ियाँ मेरी 5-6 हैं। अब ये होगा कि जी कुछ दिन मुझे घोड़ों के बगैर यहाँ पे गुजारने पड़ेंगे दिन, जब भी मैं आया करूँगा। बल्कि मैंने आना ही कहाँ पे है, यहाँ पे दिल ही नहीं लगना भाई घोड़ों के बगैर। जो घोड़ों का शौक़ रखते हैं ना, उसको घोड़ों के अलावा जो है मज़ा ही नहीं आता फार्म पर आने का। तो सर मैं ये करूँगा, अब 2 घोड़ियाँ कल भिजवाऊँगा क्योंकि 2-2 घोड़ियाँ करके मैं भिजवाऊँगा। इकट्ठी घोड़ियाँ भी नहीं 4 भेज सकता क्योंकि डाला छोटा है और जो बच्चे हैं ना वो साथ हैं माँओं के। तो मैं इनके 2 घोड़ियाँ भेजूँगा और 2 बच्चे साथ भेजूँगा। एक चक्कर पे फिर 2 घोड़ियाँ अलहदा भेजूँगा, फिर 2 घोड़ियाँ अलहदा भेजूँगा और फिर एक आध जो बच्चे की घोड़ी वो यहीं पर रख लूँगा, उसको नहीं भेजूँ तो, या शायद वो भी भेजनी पड़े अगर फ्लड ज़्यादा आ गया। फ़िलहाल तो फ्लड इतना आया है कि मेरे जो घोड़ों का चारा था वो ख़त्म हो गया, वो मेन के वो नीचे पानी आ गया। अब वो 2-3 दिन जो है ना वो पट्ठे काट सकते हैं बीच में क्योंकि अभी पानी थोड़ा है। जैसे ही पानी ज़्यादा आएगा तो पट्ठे जो हैं वो बीच में गल जाएंगे, गल सड़ जाएंगे। तो इसलिए फिर जो मुझे है ना इनको भेजना पड़ेगा ये सबको। आप लो एक जना कख ना नफा नवा बंदा थे। ये जी पहली दफ़ा इस पर लोड हो रहा है तो इस लिए है ना ये डर है, बाकी तो ट्रेन है। नहीं ये पहली दफ़ा है। यार बछेरा है बहुत ध्यान नाल चढ़ावना पौना।
तो मुड़ की करे सो कि ले जा यहीं कोई नहीं चलना पुछ लो को दो जरा घोड़े वाला है चलो हाँ जी ये तो समझाओ भाई उनको कुछ नहीं होगा हाँ जी समझा दे तो हाँ जी कोई नहीं कर रहे हैं तुझे हाँ जी इधर देखो इधर ये तो ले जाओ लाल ये तो समझाओ कुछ नहीं होगा ऐसे तो सारे ले जा लाल वेट करेगा फिर थोड़ा અહીં નહીં જવાનું છૂટ ગયો ને बस यार ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਵੀ ਸਜਦਾ ਪਿਓ ਵੇਖੋ ਨਾ ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਬੇਟਾ ਆ ਜਾਓ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਓਏ ਸੁਲਤਾਨ ਯਾਰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੱਦ ਲੈ ਹੈਲੋ ਉਹ ਪਾਇਲ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੱਦ ਲਓ ਅੱਛਾ ਉਹ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ थले गर्दन काट के ना समझा है भैया वे थले कुछ भी नहीं है आ जा ये देखिए जी सुल्तान मेरे ख्याल में अभी इसको भूख लगी हुई थी और हमने इसको अंदर डाल दिया इसका अभी खाना वहाँ पड़ा हुआ था अब इसको जो है ना और उसकी आँखें बांधनी है उसकी आँखें बांधनी है लेकिन उसको मेरे ख्याल में अभी भी नज़र आ रहा है उसको ना तो जिससे ये शायद वो परेशान है कि मेरे साथ ये करना क्या चाह रहे हैं क्योंकि पहली दफ़ा ही इसको हमने ऊपर लोड करने के लिए आज तैयार किए एक तो जहाँ घोड़े भेजने हैं वो है यहाँ से काफ़ी दूर मीन के 30 किलोमीटर होगा यहाँ से या 40 अब यहाँ तो फ्लड है वो देखें जी मैं आपको दिखाता हूँ ये फ्लड सारा आया हुआ है यहाँ तक पहुँच आया पीछे भी बता रहे हैं कि 3 लाख हो है पानी हाँ कमर ढीला होया नहीं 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 मैं तो दसेना तू वही फिरदा है जिवें ना चले घोड़े फिरदे उतरे ताइयो चढ़ गया नहीं ध्यान
ध्यान से वो भी अपने बेटे को देख रहा है कि ये क्या करना चाह रहे हैं इसके साथ। मैं तो खुद ही आ जाता हूँ, बेटा परेशान मत तो आ जाओ तुम भी, लेकिन उसके बेटे को होता है अब्बास जो है वो खड़ा हुआ है। उसको अभी तक ये समझ नहीं लग रही कि भाई यहाँ पे लोड हो जाए, कुछ भी नहीं होगा और यहाँ पर ही असली अल्लाह यहाँ पर ही जाना पड़ेगा। अच्छा जी, अब एक एक्सपर्ट जो था वो जवाब दे गया, दूसरा आ गया एक्सपर्ट। अब वो आ गया है एक और एक्सपर्ट, वो बहुत पुराना है। अब देखते हैं वो इसको लोड कर सकता है कि नहीं। ये जो था ये घोड़े भगाता है, नेज़ाबाजी करता है, लेकिन सिर्फ मेरे ख्याल में जो है ना किले ही उठाता है। मैं तो मुड़ंगी पा ले और कड़ियाले ला लो ना, ये मुँह से कुठा का चक्कर लग रहे कड़ियाले देना ये फिर लग रहे 160। ओ भाई तू के खांदा पे है? ओ भाई ये सूखे पट्टे नहीं भाई, ये ना खा। और सुल्तान है, ये सूखे पट्टे हैं, ये ना खा। ध्यान अपने आप में हस भी ध्यान नहीं आई नहीं जावना निवाज है, आई नहीं जावना को बंदा ध्यान करे सोए। 1 2 3 4 5 6 7 8 बंदे और एक घोड़ा जो है वो इनसे लोड नहीं होगा भाईजान। सुल्तान जेड़ा है अपने कमी लगा हुआ। ना यार जख्मी कर दे यार, जख्मी कर बस हो। आजा ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਜਾਓ, ਕੋਈ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਪਿਆਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਇਹਨੂੰ। भाई साहब हेलो भाई साहब मेरी तरफ देखो, उन्होंने समझा दे भाई हैं, उसको समझा दे कि कुछ नहीं होता, तेरे साथ जाना है, तेरा बेटा है, उसको समझा दे भाई, उसको समझा कि तेरे साथ जाना है मैंने और बेटा कुछ नहीं होता, आ जा। हेलो भाई साहब, अच्छा जी, अब ये दूसरा घोड़ा मंगवाया है जो ट्रेन है, जो पहले भी इस पे चढ़ता है। अरे कहना क्या चाहते हो? अपना डाले पे, तो इसके साथ देखते हैं वो चढ़ता है कि नहीं। ये वाइट वाला बच्चा है छोटा, तो इसलिए ये डर रहा है पहली दफ़ा। यहाँ पे छुड़ रहा हो नहीं, अगर नाच चलता पे तो यहाँ पे चढ़ जा, कोई नहीं खाया है जानवर, देखो ही ना ला लिसा दोबारा एक पैर खाओ।
शाबाश शाबाश शाबाश। और यार हूँ तक कदन भी तेरा नाल खलोता होया है, हूँ तो चढ़ जा। अच्छा। घोड़ा मुश्का थोड़ा गा करो, मुश्का एडा ही पीछा ना करो। हाँ खलोता है कोई नहीं कहे। डया वे ना पिछू ना जे डया हजे हूँ अगो वेखण दो सूंघण दो। भाईजान रात होने वाली है, शाम का घोड़ा ऊपर नहीं चढ़ रहा, लेकिन अब क्या किया जाए, आज नहीं तो कल नहीं तो कभी ना कभी तो उसका डर उतारना है ना, तो फिर आज इसको चढ़ाना ही पड़ेगा। कोशिश ना, नहीं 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 नहीं। हाँ घोड़ा पीछा हटा ले काका, घोड़ा गल है। ए पुट्ठा भी दफा का काका, ए पुट्ठा भी दफा का अच्छा। हंस या चढ़ गया चढ़ गया चढ़ गया। पतले पतले ना पतले ना। गुड यार गुड गुड, हो गया हो गया हो गया। लिंदा ही ले एक बार ला जाना अगला बसेरा बनना दे एक बड़ा आई थे बसेरा हो एनु ला ना नहीं पहले ऊपर ले खला पीछे लार ला ना नहीं थे खड़ा खला खला काका तो वाला से पर बाल ना पहले रसा तो पर थोड़ा बाल और मुंह वाला चढ़ाने थैंक गॉड भाई चढ़ गया बचेरा, शुक्र है। अच्छा जी, मैं आया था बाइक पे, अब बाइक वाले हालात रह नहीं गए क्योंकि रात हो गई है और फ्लड आया हुआ है, काफ़ी ज़्यादा फ्लड आ गया हुआ। और मैं ये करूँगा कि मैं आज पहली दफ़ा इस नाले में बैठ के साथ जाऊँगा वहाँ बन पे जाके उतरूँगा नीचे, और वहाँ से फिर मुझे आके गाड़ी लेने आ जाएगी, क्योंकि पहले हम आए हैं बाइक पे, और बाइक पे आप यहाँ तक पानी था, बाइक के बीच में बेचारा लुढ़ता बचा। अब ये खड़ा हुआ है, इसको कहेंगे कि ये बाइक लेके जाएगा, पीछे ये धोती वाला खड़ा हुआ और मैं इस डाले पे जाऊंगा और आगे मुझे जो है ना फिर गाड़ी लेने आ जाएगी फिर। अब ये ट्रेन है ये जो मुश्का खड़ा हुआ, इसका कोई मसला नहीं है, ये तो जब चाहे अंदर चला जाए, इसका कोई मसला नहीं है। अच्छा जी, आज ये सब चले जाएंगे इस बंदे के पास, ये तीनों घोड़े एक ही जगह पे, बाकी जो है वो कल चले जाएंगे। घोड़ियाँ जो हैं कुछ कल 2 चक्कर कर लगेंगे मेरे ख्याल में, या शायद 3 ही लग गए चक्कर, और फिर उसके बाद परसों 1 चक्कर लगेगा।
तकरीबन 5-6 चक्कर लगेंगे टोटल, तभी मेरे सारे जो घोड़ियाँ हैं वो फ्लड से बच पाएंगी और चली जाएंगी। वैसे यहाँ फ्लड आता नहीं है, ये हमारा जो है ना ये बहुत ऊंचा है, जो डेरा है जो हमारा, यहाँ फ्लड आता नहीं है। लेकिन जो हमारे पट्टे थे ना वो देखें वो पानी में डूब चुके हैं जो घोड़े खाते थे, और इसलिए अब इनको जाना पड़ रहा है क्योंकि हमारे पास यहाँ पे अब इनको कुछ डालने के लिए है नहीं। ये जो नया लड़का है ये बेचारा, इसको पता नहीं था कि पहले घुसना मैंने है या घोड़े ने। ओके जी, फाइनली लोड हो गए हैं सब, तो मैं चलता हूँ डाले में। साथ अगर हो सका तो मैं बीच में आपको वीडियो दिखाऊंगा। ओहो डाला स्टार्ट हो गया, ऐसे भी चल गया, और पीछे हमारे जनाब ये घोड़े भी आ गए, और अब हम यहाँ से रवाना हो गए हैं जनाब। लाइटें भी चल रही, लाइटें बड़ी फर्स्ट क्लास है यार। आए मैं ज़िंदगी में पहली दफ़ा उड़ाई में बैठा हूँ ऐसे। अच्छा वाह जी वाह, वाह जी वाह। वाह जी वाह, ये देखिए सुल्तान आ गया। वाह जी वाह, वो लड़का पीछे खड़ा हुआ जनाब, ताकि वो एक नया जो लोड किया वो ध्यान से चढ़ जाए। वाह जी वाह। थोड़ा सा जाम पर जड़े ना घट ना मामले नवा बचेगा। ये देखिए ये सारा पानी आ गया हुआ है यहाँ तक। दरिया जो है उस साइड पे है, वो मतलब कि फुल जो उसका पेट है ना दरिया का वो है, और ये यहाँ तक पानी दरिया का आ चुका है। अच्छा जी, हमने जाना यहाँ सीधा था, लेकिन सीधा जो है ना पानी है बहुत ज़्यादा। बहुत आगे पानी है कट में, सारा साइड पे पानी है, यहाँ पे भी पानी है। ये पानी है सारा यहाँ, इस वजह से हमने रास्ता चेंज किया है, इस साइड से जा रहे हैं जहाँ पानी नहीं है। तो देखते हैं अब आगे पानी है कि नहीं, यार इस साइड से उम्मीद तो है निकल जाएंगे। तो इसी वजह से मैं अपनी गाड़ी पे भी नहीं आ सका, क्योंकि ये जो मेन रास्ता था वो ब्लॉक था। ये ड्राइवर को पता है, इस ये गाने वाले को, इसने कहा कि जी वो रास्ता खुला है जहाँ से मैं आया। ये देखिए जी यहाँ पे पानी आगे से आएगा रास्ते में, देखते हैं अब आगे भी है पानी या नहीं। फिलहाल यहाँ तक तो है, आगे पानी इस रास्ते में, लेकिन आगे नहीं होगा उम्मीद करता हूँ, क्योंकि ये जगह जो है ये ऊँची है, तो उससे काफ़ी ऊँची है। ये भाई साहब खड़े हैं और कुछ इसका बेटा